तो आज हम बनाएंगे एक नई रेसिपी, सिंघाड़े का सांबर। आपने सिंघाड़े को बहुत अलग अलग तरीके से बना के खाया होगा, लेकिन एक बार आप सांबर भी बना के इसका देखिए, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने 300 ग्राम सिंघाड़ा ले लिया, जिसे अच्छे से वॉश कर लिया है, और अब हम इसे छील लेंगे। तो मैंने सिंघाड़ा को छील लिया है और यहाँ पे मैंने कुकर ले लिया, इसमें हम हाफ कप तूर दाल डाल देंगे और इसे अच्छे से वॉश कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने दाल को वॉश कर लिया और यहाँ पे मैंने एक बड़ा प्याज ले लिया, जिसे बारीक कट कर लिया है, और एक टमाटर, और यहाँ पे मैंने दो हरी मिर्च ले लिया। मिर्च आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और यहाँ पे चार लहसुन, अगर ये आपको पसंद नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। और यहाँ पे मैंने 1 स्प्रिंग करी लीव्स ले लिया है, और अब हम छिले हुए सिंघाड़े को इसमें डाल देंगे, और 1 टेबल स्पून नमक, 2/3 टेबल स्पून हल्दी पाउडर, और इसमें 1.5 ग्लास पानी डाल के हम इसे मीडियम फ्लेम पे 2 विसल आने तक हम इसे पका लेंगे। और अब 2 विसल हो चुके हैं, यहाँ पे दाल और सिंघाड़ा अच्छे से पक चुका है। और यहाँ पे मैंने पैन पे एक बड़ा चम्मच ऑयल ले लिया है, और अब हम इसमें 1 टेबल स्पून सरसों डाल देंगे। और यहाँ पे मैंने 3 लाल मिर्च ले लिया है, और 10 से 12 यहाँ पे मैंने करी लीव्स ले लिया है, और 2 टेबल स्पून सांबर पाउडर। और अब हम इसे 10 से 15 सेकेंड के लिए इसे मिक्स करते हुए इसे फ्राई कर लेंगे। और यहाँ पे मैंने एक लेमन के साइज़ का इमली का पल्प निकाल के ले लिया, हम इसे डाल देंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसमें डाल देने से क्या होगा कि हमारा सांबर पाउडर है वो जलेगा नहीं, और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब सांभर पाउडर भी अच्छे से फ्राई हो चुका है, हम इसमें बॉईल किए हुए दाल और सिंघाड़ा को डाल देंगे, और इसे 5 मिनट के लो फ्लेम पे हम इसे पकने देंगे। और अब 5 मिनट हो चुके हैं, हम इसमें हरा धनिया डाल देंगे और इसे एक बार और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब धनिया भी मिक्स हो चुका है, और हमारा सिंघाड़े का सांबर बिल्कुल तैयार है। आपने बहुत अलग अलग तरीके का सांबर खाया होगा, लेकिन एक बार सिंघाड़े का सांबर भी ज़रूर ट्राई करें। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।